चलिए आज बनाएंगे हेल्दी टेस्टी सी चना चाट। इसके लिए पहले मैंने चने को 4 से 5 घंटे फुला के रख दिया। कुकर में डाले चने और डाला 2 कप पानी और 5 से 6 सीटी लगा दी। अब ये चने बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। कढ़ाई में डाला थोड़ा सा ऑयल, जीरे चटक गए तो हल्दी, धनिया, मिर्ची, थोड़ा सा अमचूर पाउडर और इसके साथ ही मैंने डाला थोड़ा सा ज़रा सा गरम मसाला। इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से भून लिया और फिर डाले मैंने उबले हुए चने को मैंने सिर्फ 5 मिनट पकाया और फिर एक बोल में ट्रांसफ़र कर दिया। अब इसमें टमाटर, प्याज और खीरा डाल के ऊपर से काला नमक, धनिया की पत्ती, थोड़े से बारीक कटे हुए हरी मिर्च, खूब सारा नींबू का रस डाल अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और अगर आपको नमक कम लगे तो इसमें आप थोड़ा सा नमक और ऐड कर सकते हैं। इसके बाद मैंने एक लिया बोल, उसमें सारी जो चाट है उसको डाल दिया और घर वालों को खिलाया। सबको बहुत पसंद आया। हेल्दी है, टेस्टी है, बनाइएगा ज़रूर। बाय।